आपको हिचकी आती है तो आपसे कहा जाता है कि जरूर आपको कोई याद कर रहा है, लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर हिचकियां आने की बायोलॉजिकल रीजन क्या है? और इसे जानने से पहले हम आपसे यह बिल्कुल भी नहीं कहेंगे कि सब्सक्राइब या फॉलो कीजिए, लेकिन यदि आपको कभी हिचकी आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। और वैसे भी एक लाइक करने में क्या जाता है। असल में दोस्तों, ह्यूमन बॉडी में लंग्स के नीचे डायफ्राम मसल्स होती है जो चेस्ट कैविटी से एब्डोमेन को अलग रखती है। और जब डायफ्राम हमारे बिना इजाजत के कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है तो हमारी वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती है, और जिसकी वजह से ये हिक की आवाज आती है जिसे हिचकी कहा जाता है। वैसे क्या हिचकी आने पर आपने भी कभी सुना है कि आपको कोई याद कर रहा है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।